Now today, I am introducing a new method of wage payment, which is very important. Halsey and Rowan plan. Halsey plan is a separate plan, and Rowan plan is a separate plan. It is basically incentive bonus plan. That means, if a worker is efficient enough, then he will get an extra bonus on and above his time rate wages. Halsey plan was introduced by and developed by American engineer F.A. Halsey in 1891. Now, how Halsey plan works? Under Halsey plan, if a worker is efficient enough, then he will get an extra bonus. Now, how you measure the efficiency of an worker as per Halsey plan? As per Halsey, efficiency is measured by time. That means, as per Halsey plan, a particular standard time or time allowed is assigned to complete a particular job. एक जॉब खत्म करने के लिए एक स्टैंडर्ड टाइम दिया गया कि भाई आपको ये, मैंने जैसे अजम्पशन किया है कि आपको ये कोई एक पर्टिकुलर काम वो खत्म करने के लिए यू आर असाइंड, यू आर अलाउड 50 आवर्स. दिस इज कॉल्ड स्टैंडर्ड टाइम. आपको 50 आवर्स दिया गया, उसमें आपको जॉब खत्म करना है. बट इफ दी वर्कर्स कॉम्प्लीटेड दी जॉब विद इन 40 आवर्स, that means the worker is an efficient worker because he completed the job within the standard time. Therefore, as per Halsey plan, efficiency of an worker is measured by time saved. If an worker can save time in producing certain job, in completing certain job, then that worker will be treated as a efficient worker, and he will be entitled to get a bonus. How the bonus will be computed? Now it is being discussed. Let us assume that hourly rate is rupees 20. Hourly rate means, it. Hourly rate माने 1 घंटा काज करले how much amount has to be paid. 1 घंटा काम करने से कितना पैसा उसे दिया जाएगा. दिस इज आवरली रेट, और आवरली टाइम रेट भी बोल सकते हो इसे. लेट अस अज्यूम दैट टाइम अलाउड टू कॉम्प्लीट द जॉब, दिस इज कॉल्ड स्टैंडर्ड टाइम, इज 50 आवर्स, एंड द वर्कर टुक टाइम ऑफ 40 आवर्स टू कॉम्प्लीट द जॉब. दिस विल बी टर्म्ड एज टाइम टेकन, विच इज 40 आवर्स. देन टाइम सेव्ड इन प्रोड्यूसिंग द in completing the job is 10 hours. Therefore, as the worker completed job before the standard time, within the standard time, he has saved a particular time. Hence, that worker is an efficient worker, and he will get bonus. How the bonus will be computed as per Halsey plan is shown here. As per Halsey plan, primarily time rate wages has to be paid. That means whether the worker is efficient or not, whether the worker is completing the job within 50 hours or not, he will get a time rate wages. And time rate wages will be computed as its previous formula, which is time taken into hourly rate. Mano, as per our examples here, time taken is 40 hours and hourly rate is 20 hours. Therefore, as per Halsey plan, time rate wages will be time taken is 40 hours and time rate hourly time rate wages was 20. Hence, the worker will get a time rate wages of 800. If the worker completed the job in 60 hours or in 50 hours, he will get 15 to 20, 1000. But in that case, the worker will not get the bonus. Now, what is the bonus as per Halsey plan? Bonus will be computed as bonus time into hourly rate.
How you compute bonus time? As per Halsey plan, bonus time is computed as 50% of time saved. जो भी time saved हुआ था यहाँ पर 10 hours time saved था, 10 hours का 50% आपका it will be your bonus time. और उसको hourly rate से गुण किया जाएगा. यानी कि हम लोग कैसे करेंगे, यहाँ पर 50% of time saved means 50% of 10 hours, 50% of 10 into hourly rate. Hourly rate was rupees 20 into rupees 20. Therefore, it will be 50% of 10 means 5 into 20, that will be 100. Therefore, total wages as per Halsey plan will be 900. This is the computation procedure of Halsey plan. Now, after 7 years, after 7 years of publishing Halsey plan, James Rowan, naam ka ek American also, he introduced a new plan which is famous as Rowan plan. Rowan followed Halsey plan in toto. Basically, the conception of Rowan plan lies in Halsey plan. Halsey plan ko pura follow kiya hai unhone. उन्होंने वही बोला कि भाई जो भी हो टाइम रेट वेजेस विल बी पेड. टाइम रेट वेजेस का फॉर्मूला वही था आपका, वही टाइम टेकन इनटू आवरली रेट, वो तो पे करना ही है आपको. उसके साथ बोनस ऐड करेंगे. बोनस का फॉर्मूला वही है, बोनस टाइम इनटू आवरली रेट. लेकिन बोनस टाइम कैलकुलेशन करने का फॉर्मूला में चेंज आ गया. Halsey में क्या था, Halsey में बोनस टाइम कैसे कैलकुलेशन होता था, 50% ऑफ टाइम सेव्ड वाज बोनस टाइम. बट अंडर Rowan प्लान बोनस टाइम विल बी कंप्यूटेड एज टाइम टेकन बाय टाइम अलाउड इनटू टाइम सेव्ड. द फॉर्मूला विल बी टाइम टेकन बाय टाइम अलाउड इनटू टाइम सेव्ड. एज पर Rowan प्लान द फॉर्मूला ऑफ बोनस टाइम विल बी टाइम टेकन बाय टाइम अलाउड इनटू टाइम सेव्ड. Now, by as per that formula, you have to compute hourly, you have to compute wages under Rowan plan. Now, how you compute it? Time rate wages will be same as above, 40 hours time taken and hourly rate rupees 20, then it will be 800. And now bonus time is time taken. Here time taken was 40 hours, time taken was 40 hours, time allowed 50 hours and time saved 10 hours. Therefore, time taken 40 hours, time allowed 50 hours, time saved 10 hours. This is your bonus time. और उसको क्या करेंगे, आवर्ली रेट से गुण करेंगे. आवर्ली रेट क्या है, 20 रुपीज. तो बोनस यहाँ पर हो जाएगा आपका 4058. बोनस टाइम विल बी प्रोबेबली 8 आवर्स, 8 आवर्स इंटू रुपीज 20. Therefore, 160 will be bonus under Rowan plan. Therefore, total wages under Rowan plan will be 960. Now, got it? Copy it properly. Now, I will send it in WhatsApp also. Now, we are introducing a problem on Halsey and Rowan plan. Master problem six. Kya bola gaya? A worker is engaged to complete a particular job in 50 hours. Ekta worker ke 50 hours shomoy deya hoyeche. That means this is time allowed. Standard time allowed, and his hourly rate was 8 per hour. Or hourly rate koto chilo 8 taka kore. He actually takes 40 hours. Therefore, time taken is 40 hours.
if the cost of material for the job is 400 and the factory where it is 50% of productive wages, calculate works cost. अब works cost का मतलब क्या था, याद है? अब जो लोग cost sheet किया है, works cost का मतलब क्या है? Oh my god, works cost का मतलब क्या है? Direct material plus direct labor plus direct expenses, तीनों को जोड़ करने से होता है आपका प्राइम कॉस्ट. एंड उसके साथ आप अगर इफ यू ऐड फैक्ट्री ओवरहेड देन यू विल गेट वर्क्स कॉस्ट, देन इट विल बी योर वर्क्स कॉस्ट. दैट इज टू बी कंप्यूटेड हियर. सवाल को पढ़ के देखो क्या हुआ यहां पर. यहां पर मटेरियल कॉस्ट इज गिवन, इफ द कॉस्ट ऑफ मटेरियल फॉर द जॉब इज 400, दैट मींस डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट 400. डायरेक्ट वेजेस कॉस्ट हैज टू बी कंप्यूटेड एज पर टाइम रेट सिस्टम, एज पर हॉल से प्लान, एज पर वन प्लान. तीन अलग अलग केसेस है, तीन अलग अलग केसेस में आपको अलग अलग डायरेक्ट लेबर कॉस्ट कैलकुलेशन करना है. डायरेक्ट एक्सपेंसेस इस सवाल में कुछ नहीं दिया है, तो जो करेंगे तो प्राइम कॉस्ट आ जाएगा. उसके साथ यहां पर क्या बोला है, 50% ऑफ प्रोडक्टिव वेजेस इज ओवरहेड. जो डायरेक्ट वेजेस आएगा, डायरेक्ट लेबर जो आएगा, उसका 50% विल बी एडेड हियर एज फैक्ट्री ओवरहेड एंड यू विल गेट वर्क्स कॉस्ट. देयरफॉर एट फर्स्ट यू हैव टू कंप्यूट दैट डायरेक्ट लेबर, दैट इज डायरेक्ट वेजेस. डायरेक्ट लेबर हैज टू बी कंप्यूटेड एट फर्स्ट. एक्चुअली देयर आर थ्री डिफरेंट प्रॉब्लम. वन, व्हेन डायरेक्ट वेजेस इज कंप्यूटेड एज पर टाइम रेट सिस्टम. Second, when direct wages is computed as per Halse plan. And thirdly, when direct wages is computed as per Rowan plan. तो तीनों method में पहले हमको wages calculation करना है. पहले time rate wages का formula बहुत आसान है. Time taken into hourly rate. यहाँ पर time taken आपने पढ़ा था कि 40 hours में काम खत्म कर दिया था. इसने 40 hours में काम खत्म कर दिया था. Time taken था आपका, actual time taken 40 hours. तो यहाँ पर टाइम टेकन 40 आवर्स है और आवरली रेट बोला था 8% करके, तो उससे गुण किया है तो यू विल गेट ₹320 एज टाइम रेट वेजेस. नाउ हालसे एंड रोहन यूज करेंगे. हालसे रोहन यूज करने से करने के लिए आपको जैसे मैंने आई हैव सोन इट इन माय प्रीवियस डिस्कशन, वैसे ही अब मैंने यहाँ पर सजा लिया है. टाइम अलाउड 50 आवर्स है, टाइम टेकन 40 आवर्स है, टाइम सेव 10 आवर्स है और आवरली रेट है आपका ₹8. नाउ वेज अंडर हल्से प्लान, नियम क्या है आपका, टाइम रेट वेजेस लेंगे. टाइम रेट वेजेस का फॉर्मूला क्या है, टाइम टेकन इंटू आवरली रेट. वो तो ऑलरेडी हम लोगों ने कैलकुलेशन करके रखा ही है यहाँ पर 320, तो लिख दिया यहाँ पर टाइम रेट वेजेस 320 और बोनस ऐड करेंगे उसके साथ. हल्से प्लान का बोनस का फॉर्मूला क्या है, बोनस टाइम इंटू आवरली रेट. बोनस टाइम का मतलब 50% ऑफ टाइम सेव्ड इंटू आवरली रेट. अब 50% ऑफ टाइम सेव्ड मतलब 10 घंटा आपका टाइम सेव्ड था, 10 घंटा के साथ उसका 50% किया गया, यानी कि 5 आवर्स है आपका टाइम से बोनस टाइम हुआ. उसको आवरली रेट ₹8 से गुण करेंगे, ₹8 से गुण करेंगे तो यू विल गेट 5 × 8 ₹40 एज बोनस. देन टोटल वेजेज एज पर हल्से प्लान विल बी ₹360. नाउ यू हैव टू कॉम्प्यूट वेजेज अंडर रोहन प्लान. अंडर रोहन प्लान एट फर्स्ट यू हैव टू पे टाइम रेट वेजेज विच इज 320. नाउ यू हैव टू कॉम्प्यूट बोनस एंड फॉर्मूला ऑफ बोनस इज बोनस टाइम इंटू आवरली रेट. नाउ बोनस टाइम इज टाइम टेकन बाई टाइम अलाउड इंटू टाइम सेव्ड. यह है आपका बोनस टाइम. नाउ यू हैव टू मल्टीप्लाई आवरली रेट विथ इट. तो यहाँ पर टाइम टेकन क्या था 40 आवर्स, सवाल में दे दिया था. टाइम अलाउड क्या था 50 आवर्स और टाइम सेव्ड था 10 आवर्स. दिस इज योर बोनस टाइम. तो इट विल बी सेम 8 आवर्स इंटू ₹8 वॉज योर आवरली रेट. इट विल बी 64. देयरफॉर नाउ यू आर एडिंग 320 एंड 64, यू विल गेट 384. देयरफॉर वेज टोटल डायरेक्ट वेजेज अंडर रोहन प्लान विल बी 384. नाउ यू हैव टू कॉम्प्यूट वर्क्स कॉस्ट. दिस इज योर सॉल्यूशन. वर्क्स कॉस्ट कैलकुलेशन करना है. एक बार आपको यू हैव टू कॉम्प्यूट वर्क्स कॉस्ट अंडर टाइम रेट सिस्टम,
एक बार हालसे प्लान में और एक बार रुआन प्लान में. नाउ डायरेक्ट मटेरियल इज गिवन 400 इन ईच केसेस. इन ईच केस डायरेक्ट मटेरियल इज 400. इसके साथ यू हैव टू ऐड डायरेक्ट वेजेस अंडर टाइम रेट वेजेस. डायरेक्ट वेजेस वॉज 320, अंडर हालसे प्लान इट वॉज 360 एंड अंडर रुआन प्लान इट वॉज 384. यू हैव ऑलरेडी कॉम्प्यूटेड इट. नाउ ऐड इट, यू विल गेट प्राइम कॉस्ट. डायरेक्ट वेजेस इज डायरेक्ट एक्सपेंसेज इज नॉट हियर, देयरफॉर यू विल गेट प्राइम कॉस्ट. Now you have to add factory overhead, which is 50% of direct wages. It is given in the problem. Factory overhead was 50% of direct wages. Now here direct wages was under time rate wages. Direct wages was 320. 320 ka 50% kiya hai, 160 hua. Halse plan mein direct wages tha 360. 360 ki upar 50% kiya gaya. To ye 180 aaya hai. Aur yahan par iska 50% hua actually. और यहाँ पर 384 था डायरेक्ट वेजेस एज पर वन प्लान, उसका भी 50% किया गया, इसका भी 50% किया गया. तो यू विल गेट, यू गेट, यू गॉट ओ फैक्ट्री ओवर इट 192. नाउ ऐड प्राइम कॉस्ट एंड फैक्ट्री ओवर इट एडिट, यू विल गेट वर्क्स कॉस्ट अंडर टाइम रेट सिस्टम, वर्क्स कॉस्ट अंडर हालसे प्लान एंड वर्क्स कॉस्ट अंडर रुआन प्लान. इट इज ओवर. Different solve will be uploaded later on.